व्हाट्स हैपनिंग गाइस। तो आज हम लोग खेलने वाले हैं ये वाला गेम। मैंने अभी अभी डाउनलोड किया है। इसकी रेटिंग तो मैं फुल दूंगा। ये देखो गाइस, 1 2 3 4 5 5 स्टार रेटिंग। ऑल्सो डी वो डी गुड। चलो पोस्ट। मैंने अभी तक इससे ये दूसरी बार है मेरा मैसेज। चलो खैर, तो मैंने प्ले बटन को क्लिक कर दिया हूँ। तो गाइस अपने बाइक राइडिंग वाले ये लोग सारे लेकिन अपन को सबसे पहले पुरानी वाली स्कूटी मिलती है। तो गाइस ये लूडो रहा। मैं अभी बाइक्स पे चलते आपको हमारी स्कूटी दिखाता हूँ। तो गाइस 1 सेकेंड यार। ओके, इसके बाद बैक तो फिर चलते हैं। मेरा नाम ए निहाल वर्मा 1087। तो अभी चलते हैं बाइक्स पे जाके बाई 25,000 की नेक्स्ट। इसके ऊपर क्लिक करते हैं और इसके ऊपर क्लिक करके रेस क्लिक करते हैं और ये तो ओके गाइस। तो गाइस अपन का भी टाइम लैप्स चल रहा है। तो ओके गाइस अभी चलते हैं। टाइम लैप हो रहा है अभी। अरे गाइस कितने जल्दी गाइस अपन का भाई जीत चुका है। डबल Spend on happiness. Get 30% off on your first order. ये 50 lakh plus tights, free delivery and free returns. तो ओके गाइस, तो अभी लोग पहला मैच खेल चुके हैं। अब इसके साथ खेलना है एक मैच इस वाली गाड़ी के साथ। तो बगल में गाइस 1 सेकंड का अब दिखाता हूँ मेरी पावर गाइस। उस लड़की को 110 की टॉप स्पीड है इस वाले गड्डी में, क्योंकि इस बाइक की पिकअप है 350 mg। यू विन। तो गाइस अपन जीत चुके हैं।
तो ओके गाइस, अभी एक और बंदा ऐड हो चुका है। अब अपन की गड्डी की स्पीड बहुत ज़्यादा हो चुकी है, बस 115 या 120 तक ही जाती है। यार मैंने क्यों पैसे लगा दिए? ओ गाइस, नीचे से बताऊं गाइस, कितनी दूर, 3 माइल, 2 माइल तो सही जा रहे हैं, तीसरा माइल देखते हैं। तो गाइस, की बार भी मैं जीत चुका हूँ। टाइम लैप्स चल रहा है अभी, 1 मिनट का टाइम लैप है। तो अभी 2 किलोमीटर 1 मिनट में जाना है। तो अभी अपन की गड्डी की स्पीड बढ़ाते हैं। तो गाइस, यहाँ पे देख रहे हो ना, यहाँ पे बगल में लेफ्ट साइड में ट्रायंगल से आ रहा है ना, आप ठुक जाते हो तो आपका बोनस 0 हो जाते हैं। तो गाइस, यहाँ पे ये देखो, यहाँ पे बोनस 700 हो रहा है ना, 800 रुपये मेरे को बोनस में मिला। तो अभी अगली वाली रेस पे चलते हैं। कितने 9,000 है ना, अगली वाले बाइक 30,000 में नहीं, ये वाली बाइक खरीदने वाले हैं गाइस 60,000 की। उसके लिए पैसे लोन ले सकते गाइस इसमें। तो रेस शुरू करते हैं गाइस। 1 सेकंड गाइस, में कोई प्रॉब्लम है? 1 सेकंड गाइस, तो मैं 10 सेकंड रुको गाइस। तो गाइस, आप देखते कौन जीतता है। बंदा 4 माइल कम टाइम पे। तो गाइस 15% पे आ चुका है मेरा फोन, लेकिन तब भी गिन दो गाइस। कब मेरा बोनस चला जाएगा यार? बोनस तो नहीं मिलने वाला गाइस अपन को, कुछ भी कर लो। 40 लगभग आधा कंप्लीट हो चुका है गाइस। फिनिशिंग पॉइंट सामने है, 6 माइल। अरे गाइस, हमारा भाई देखो कितना तगड़ा है। 1 सेकंड गाइस, कैंसिल ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमिस्टिक है। 1 सेकंड गाइस, ये कंप्लीट हो चुका है ऐड। तो ये रॉन्ग आ चुका है, कैंसिल। 1,000 रुपये का बोनस, वाह गाइस वाह। तो 1 सेकंड गाइस, मेरी पूरी लाइटिंग बंद कर लेता हूँ। इतनी से मार के तसा कर लेता हूँ। अब खेलते हैं नो का रेस। अब मजा आएगा ना गाइस। 2 माइल, अब तो पिकअप बढ़ानी पड़ेगी। 150 नहीं जाते हैं गाइस।
10 सेकंड में पार कर लेंगे 115। एक बार ब्रेक मारा और फिर से पिकअप मारा। तो गाइस अभी दूसरा माइल भी कंप्लीट होने वाला है गाइस। सामने ही फिनिश पॉइंट नो। ओके गाइस इसके लिए 3000 नहीं चाहिए। बिना ठुकते हुए आप कितने 4 माइल बिना टूटते हुए तो गाना सभी बनाते हैं। तो गाइस गेम अप हो चुका है। मैं ही फर्स्ट पे था लेकिन गाइस तो क्या गाइस अभी मैच अपन धीरे से चले कुछ भी चले, बस यहाँ पे टाइम लैप्स पे पहुँचना है तभी बोनस मिलेगा। उसके बाद बिना टूटते हुए उन लोगों को बिना आगे जाते हुए कितने भी धीरे चला कितना भी फास्ट उनकी गाड़ियाँ 300 400 500 भी चल सकते हैं लेकिन मेरी लूना को कोई नहीं पकड़ सकता। अभी के लिए तो मेरे को स्कूटी लगती है लेकिन मैं लूना बोलता हूँ गाइस। इसका नाम है लूना डेकर्स 125। मैं कुछ नया नया नाम डालते ही रहता हूँ गाइस। तो गाइस अपन को बोनस में मिलने वाला है, ये देखो 1500 का हर एक बार ऐड आता है गाइस। ये वाला गेम पता है गाइस मेरे को। आपको तो गाइस आपको ये वाली गेम वीडियो में चाहिए तो बता देना, मैं डाल दूंगा गाइस। ये क्या हो रहा है गाइस? हाँ गाइस ये 4000 1500 का बोनस। ओके कितने पैसे ये वाले 60,000 करना है 21,000 है। अपन के 4 स्टार है 25 सेकंड्स का दूर है।
तो गाइस ये आखिरी मैच है, इसके बाद मैं वीडियो एंड कर दूंगा। तो गाइस मैं रीमैच करता हूँ क्योंकि ये मेरे पहली वाली टोका भी मैंने इसे इस बार बोनस नहीं आया तो कोई बात नहीं। मैं ज़्यादा वीडियो में ध्यान दे रहा हूँ इसीलिए इसे ठोकर होना है। तो तो गाइस आज के इस वाले वीडियो में इतना ही। गुड बाय।